Thank you. I'm expecting a great film and obviously great performances because look at the actors we're going to be watching. Really excited and of course very thankful that Guneet actually called me for it because I was really looking forward to watching HARAMKHOR. Okay, have you seen the trailer? I haven't, but I've heard so much and I saw the listings where the films that everyone's going to watch out for and Begum Jaan was one of them. So I know that HARAMKHOR was one of them also. So. नहीं यार, I went to an all-girls school जहाँ पर mostly teachers सिर्फ ladies थीं तो नहीं ऐसा ऐसी कोई या ऐसा कोई teacher नहीं था जिससे हाँ of course जो lady teachers थीं उनसे बहुत बेहद प्यार करती थी क्योंकि मैं एक geek थी I always wanted to impress all my teachers and they loved me and I loved them. I'm looking forward to Begum Jaan, Badrinath Ki Dulhania, all happening in March, so I'll speak about it when it releases. Okay, Begum Jaan, still is going to be still going to be going to see you in New Avatar or something or a surprise? Yeah, yeah. I will talk about it when it's up for release. I have my PR meeting tomorrow. Okay, you're working with Vidya Balan. Yeah, of course. Yeah. How's it been? It's a dream come true. I always wanted to work with her and in a role like this with her, I couldn't have asked for better. And of course, Srijit sir, he's a genius and everyone will see that once the film releases. Thank you. Tonight, just an outstanding film. I'm standing with outstanding makers. And yeah, just an outstanding film. Have you seen the trailer of the film? I've seen the trailer and I think it's outstanding. And I think Guneet has been associated with really good films. Lunchbox, they did Masaan, they did. And I'm just happy and privileged to be invited for a screening like this. Okay, teacher or a student relationship ke baare mein bataya gaya hai, unke beech mein pyar kaise aaya hai. ऐसा कोई भी स्टूडेंट नहीं है वो अगर बोले कि मुझे मेरे कोई भी एक टीचर पे क्रश नहीं था तो झूठ बोल रहा है लड़का हो या लड़की सर आप क्या बोलते हो 100% ये मतलब झूठ बोल रहा है आपको रहा है किसी 100% रहा है उस टीचर इंग्लिश टीचर थी उनका नाम था कैरोलाइन और वही हमारा मोटिवेशन था स्कूल जाने का मेरी टीचर का नाम था शिवानी मैम शिवानी मैम इफ यू आर वॉचिंग दिस प्लीज लेट मी टेल यू वंस एंड फॉर ऑल दैट आई हैव अ ह्यूज क्रश ऑन यू टिल डेट ओके विकास बहुत अच्छा रिस्पॉन्स कर रहा है Yeah, but I think Shlok is a great director. This is just a starting point. I am watching this film for the fourth time. So, and I love it so much. Because his craft is great, his humor is amazing, his storytelling is good. And everything that he does, that you need as a good filmmaker is out there in Shlok. So, I think, yeah, he's there. होली खेलते हैं साथ में हाँ हमारे जो होली का ग्रुप हाँ चुन-चुन के लोगों को निकालते हैं कि हाँ इसमें कुछ है he was part of gang members before in this pic now आदुदिन सिद्दीकी और भी started his career with अनुराग कश्यप in this pic now he's पर वो उल्टा भी होता है वो भी हमको चुन-चुन के निकाल लेते हैं कहीं से so talent works both ways right the talent finds you you find talent one day you were talent now you are someone who's finding it's a vicious circle it's beautiful and I think it should continue like that apart from HARAMKHOR you know you are here to support the film what's happening I am only here to support HARAMKHOR and that's the only path that I have in my professional career right now. Okay, Jackie, what's... I was a HARAMKHOR, now I have come to see the film. What's happening on professional line? Professional line, I'm going... Yes, Pooja Films is doing a lot of stuff. It's nice that finally we are getting to do films, both my sister and me, you know, the films we believe in and it's great time. For the film industry, They're I feel... really pursuing Pooja Films to help us make some films. Jackie, please, yaar, kuch de yaar, paisa Sir, mujhe kaam de do, actor.
Huh? Yeah, Mona Darling, yes. Mona Darling. Yeah. That's an interest. I have not seen the film. I have not seen the film, but whatever I know of the film. All for HARAMKHOR. Yes, yeah. HARAMKHOR. Please watch it, guys. It's an absolutely fantastic film. Thank you, guys. I think Battle is one of the film release hogi apne matlab film banane ke baad jab release karne ke process mein itna samay laga kyunki mujhe picture bahut achhi hai picture hamari matlab jitni bhi filmon ke sath associate hua hu main I think this is the film that I am the one of the proudest of so ye film ko itne hum log itne saal isliye lade is film ke liye hame film bahar nikalni thi ओके मैंने विकास से ही पूछा था क्या बात है आप बहुत सब बड़े पारखी लोग हैं आप लोग यू नो चाहे मैं नवाज की बात करूं ब्लैक फ्राइडे से लेकर अब तक का सफर आपके साथ आपने उन्हें चुना श्लोक की मैं बात करूं श्लोक को आपने गैंगस्टर बसीपुर में आपके साथ काम कर चुके हैं और उनको एक मौका दिया हम लोग क्या ना हम लोग बाहरी लोग हैं हाँ हम लोग बाहर से आए हैं हम लोग के अंदर जो कहानियाँ पनपती हैं हमारे अंदर जो चीज़ें पनपती हैं वो हम लोग देखते हैं तो हमें लगता है कि वो हमें बाहर ही मिलती हैं तो जिसमें दिखती हैं जिसको जिसमें मिलती हैं उसको मन अपने साथ अंदर खींच लेते हैं ओके ये फिल्म से रिलेटेड ही सवाल है मैं उम्मीद करूंगा आपको मेरा सवाल क्योंकि टीचर और स्टूडेंट के रिलेशनशिप की बात है उनके प्यार की बात है प्रेम की बात है क्या आपको अपने स्कूल के टाइम किसी पे क्रश रहा है मैं तो तीसरी में था जब मुझे मेरी टीचर पे क्रश था मतलब मेरे को मेरी एक मेरे वो इंग्लिश पढ़ाती थी उनका नाम सिस्टर लिंडा था ओबरा में जहाँ पे मैंने वासेपुर शूट किया तो मैं तीसरी की उम्र में हमें क्रश था हम उनको आते थे क्लास में हम ऐसे देखते थे उस सब्जेक्ट में कभी पास नहीं हुए नहीं हो गया विक्रम अब तक का जो भी ट्रेलर या टीजर फिल्म का भारा है लोग बहुत सराह रहे हैं और आज मीडिया ने भी देखी और काफी पॉजिटिव वाइब्स है बीच में आप बैठ गए हाँ हाँ डेफिनेटली मोस्ट ऑफ द बैटल इज वन मतलब कि पिक्चर जो एक पिक्चर जो एक समय में बैन होने वाली थी अब यूएस सर्टिफिकेट है और मतलब थिएटर में आ रही है मतलब इन इटसेल्फ आई थिंक इज मोर देन हाफ द बैटल वन छोटी पिक्चरों को मतलब एक अपॉर्चुनिटी मिल रहा है एक थिएटर में आने के लिए लोगों के लिए तो दैट इन इटसेल्फ इज अ ह्यूज बैटल फॉर द काइंड ऑफ फिल्म इट इज बहुत अच्छी पिक्चर है नवाज भाई बहुत अच्छे मतलब और श्वेता एंड श्लोक शर्मा ने बहुत अच्छा काम किया तो मतलब आई एम वेरी हैप्पी दैट द फिल्म इज आउट लाइमलाइट में मतलब ऐसे ही लाया जा सकता ना कि उनको एक मौका मिले कि वो थिएटर में आके मतलब दिख जाए मतलब दैट्स द ओनली वे दैट और कोई तो चारा है ही नहीं मतलब नेटफ्लिक्स एंड अमेजोन एंड अदर स्ट्रीमिंग सर्विसेज हैवंट कम ऑफ एजेस येट तो थिएटर इज स्टिल इज अ लॉट दीज डेज मतलब बहुत है यू नो रियली स्मॉल फिल्म्स हैव टू स्ट्रगल अ लॉट टू बी सीन इन द थिएटर्स बट इट्स ऑलवेज वेरी नाइस व्हेन दे डू बी सीन मतलब हाँ कि अगर मार्केटिंग बजट हम लोग कम कर सकें या डिस्ट्रीब्यूशन के कॉस्ट हम लोग कम कर सकें मतलब ऐसे कुछ बट किसी को तो मतलब बैठ के कुछ मतलब वेरी डेफिनेटली कुछ फाइट करना पड़ेगा मतलब बाकी बहुत सारे फाइट्स अपने इंडस्ट्री में तो ये फाइट कौन करेगा कब करेंगे मतलब सोचना पड़ेगा बट हाँ मतलब अगर नहीं करेंगे तो मतलब द चांसेस आर दैट द स्मॉल फिल्म इंडस्ट्री विल डाई आउट कम्प्लीटली वी कांट लेट दैट हैपन तो कुछ ना कुछ तो करेंगे हम लोग स्कूल के टाइम में टीचर पे हाँ वो तो रहा ना कि नहीं रहा मुझे पढ़ाती नहीं थी वो दूसरे सब्जेक्ट मतलब डिवीजन में पढ़ाती थी लेकिन उन पर क्रश था मतलब नाम तो नहीं बोल सकता लेकिन मेरी बीवी मेरे मारे किसी और क्लास में जाते थे किसी करेक्ट थैंक यू सो मच
बहुत ही अच्छा रिस्पांस मिल रहा है मूवी। थैंक यू सर। मीडिया की बात करा जाए तो बहुत ही अच्छा कमेंट और अप्रिसिएशन मिला। क्या कहना चाहेंगे एज अ प्रोड्यूसर? 4 साल लग गए यहाँ तक पहुँचने में, तो बहुत खुशी है कि आज ये इस तरह से पिक्चर का रिएक्शन है। सो फीलिंग एक्सट्रीमली ग्रेटफुल एंड ऐसा लगता है कि देर आए चलो दुरुस्त आए। What do you want to say about Nawaz? How is he? Nawaz is a dream. He's the best actor India has by far, and he's a dream to work with. Matlab, he's an amazing actor, a very simple human being, very gifted, very talented, and मतलब उन्होंने तो बहुत सपोर्ट किया हमेशा से, एंड बहुत कमाल उनके साथ काम करके बहुत मजा आता है। If we talk about success, do you think the movie has done a half battle of sorry huh? If we talk about the success, do you think the movie has done a half battle? Half better? Better मतलब आधा पड़ाव पार कर चुकी है success का। अरे the film is already in success. The film is made under 1 crore rupees. Okay. अगर बजट वाइज देखा जाए 16 दिन में बनी थी 16 mm पर फिल्म। द फिल्म्स मेड अंडर 1 crore एंड वी ऑलरेडी सोल्ड आर डिजिटल राइट्स। वी गॉट UA, सो द फिल्म इज इन हैज सोल्ड अ लॉट ऑफ इट्स राइट्स। सो एनीथिंग दैट वी डू एट बॉक्स ऑफिस वी आर ऑलरेडी इन प्रॉफिट। सो लॉन्ग टाइम टू फॉर द मूवी। हमने क्राउड फंड किया फिल्म, वी हैव क्राउड फंडेड द फिल्म, वी रेज्ड ऑल द मनी टू मेक दिस फिल्म ऑन फेसबुक, एंड हमें 1.5-2 साल लग गए पैसे रेज कर फिल्म बनाने में। इट्स अ कम्प्लीटली इंडिपेंडेंट फिल्म, एंड देन वी डिड फेस्टिवल्स फॉर 1 ईयर, एंड देन फॉर 1 ईयर वी वर स्टक एट द सेंसर। सो सेंसर बोर्ड ने तो हमें पहले कहा था कि फिल्म इंडिया में रिलीज ही नहीं होनी चाहिए, एंड देन वी वेंट फ्रॉम सेंसर टू रिवाइजिंग कमेडी एंड देन टू FCAT, एंड FCAT took 6 to 7 months, एंड फाइनली वी गॉट अ US सर्टिफिकेट, एंड द मिनट वी गॉट इट इन 2 weeks वी अनाउंस्ड आवर रिलीज। व्हाट द बेस्ट एप्रिसिएशन यू गेट फ्रॉम द बॉलीवुड इंडस्ट्री? I mean, a lot of people saw the film between yesterday and today, and they really, really liked the film. Bahut phone aaye hain, bahut now, and they're saying that it is Nawaz's best work. It is Shlok is a talent to watch out for. So, bahut acha lagta hai. Could you tell the name of them somehow? Abhishek Chaube sent a very nice message yesterday that it is Shlok's very good work. मतलब हम लोग मामी में तो हमने बेस्ट फिल्म जीता था पिछले साल। वी वन अ सिल्वर एट मामी एट बेस्ट फिल्म। सो यू नो लॉट ऑफ पीपल आर सीइंग इट टुडे। बाकी मतलब तन्मय भट्ट ने ट्विटर पर लिखा था कि उसको फिल्म बहुत पसंद है, तो वो सब कुछ मैंने पढ़ा है। रिव्यूज आ रहे हैं, सो अक्रॉस द बोर्ड वी आर गेटिंग 4 stars। सो या थैंक यू।